काफी तेजी से बुदबुदाहट के साथ ये रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। तो आज का जो क्रियाकलाप है वो हमने लिया है कक्षा 10 के विज्ञान विषय के अध्याय 2 में से, जहां पर हम क्रियाकलाप क्रमांक करेंगे 3 यानी कि 2.3। और ये जो क्रियाकलाप है इसमें हम देखेंगे अम्लों की धातुओं के साथ क्रिया। तो इस क्रियाकलाप को करने के लिए मैंने देखिए यहाँ पे जो अम्ल है वो लिया है H2SO4 और साथ ही साथ धातु के रूप में हमने ये जिंक के टुकड़े लिए हैं, यानी दानेदार जिंक इसको कह सकते हैं, वो ली है। और एक टेस्ट ट्यूब है बोरोसिलिकेट की, एक निकास नली है जो हमने इस तरह से कॉर्क में फिट कर ली है, और एक और ये छोटा सा पॉट लिया है जिसमें इस निकास नली का जो अंतिम सिरा है वो यहाँ फिट कर दिया है। और यहाँ पे हमने लिया है जल और साथ ही साथ ये विम लिक्विड सोप, साबुन का पानी बनाने के लिए। देखिए जैसा कि हम जानते हैं कि जो अम्ल होते हैं वो धातुओं के साथ क्रिया करके लवण बनाते हैं और साथ ही साथ काफ़ी मात्रा में हाइड्रोजन गैस निष्कासित होती है। तो वही आज के इस क्रियाकलाप में हम देखने वाले हैं। तो जो हाइड्रोजन गैस बनेगी उसकी जांच हम करेंगे यहाँ पर, उसको जला के इस मोमबत्ती की सहायता से, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि जो हाइड्रोजन गैस होती है उसको जलाने पर फट फट की आवाज़ आती है, यानी कि पॉप की आवाज़ के साथ ये जो गैस है वो जलती है। सबसे पहले हमें जो विम लिक्विड सोप है उसका जो विलयन है वो बना लेना है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा विम लिक्विड सोप है वो डाल लेता हूँ और इसमें ये जो पानी है वो डाल देता हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारी जो निकास नली है वो पानी में डूब चुकी है। ये मोमबत्ती भी जला लेते हैं पहले ही। तो देखिए जो सेटअप है वो ऑलमोस्ट रेडी है। अब ये जो सल्फ्यूरिक अम्ल है इसकी थोड़ी सी मात्रा इस टेस्ट ट्यूब में मैं ले लेता हूँ और उसके बाद उसमें ये जिंक के दाने डाल देंगे। देखिए थोड़ी सी मात्रा जो H2SO4 है उसकी मैं यहाँ पे देखिए ले लेता हूँ। बस इतना सा काफ़ी है। देखिए एक ये जो जिंक का दाना है वो मैं यहाँ पे आपको डाल के दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ी से बुदबुदाहट के साथ ये रासायनिक अभिक्रिया हो रही है और ये जो गैस निकल रही है वही है हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो गैस है वो इकट्ठा होना शुरू हो गई है। तो अभी तो ये थोड़ा सा मैंने यहाँ पे एक पीस ही डाला है। अभी ये सारा जो जिंक है वो मैं इसमें डालने वाला हूँ। उसके बाद आप देखना काफ़ी सारी जो हाइड्रोजन गैस है वो यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगी। ये देखिए बहुत ज़्यादा मात्रा में अब जो हाइड्रोजन गैस है वो यहाँ पे निकल रही है, आप देख सकते हैं। और अब देखना पॉप की ध्वनि के साथ ये जलेगी। ये आपने देखा कि जब ये जली थी तब एकदम से पॉप की ध्वनि निकली थी। ये देखिए तो हमारी जो रिएक्शन है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। ये थोड़ी सी इसमें हाइड्रोजन और है। ये देखिए हर बार पॉप की आवाज़ आती है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि जब हमने जो जिंक के टुकड़े हैं वो सल्फ्यूरिक अम्ल में डाले तो इस तरह से काफ़ी तेज़ी से तीव्र बुदबुदाहट के साथ एक गैस निकली और वो जो गैस थी वो थी हाइड्रोजन। जैसा कि हमने जला के उसको चेक किया। तो अब ये जो रिएक्शन है इसको ज़रा यहाँ व्हाइट बोर्ड पे भी समझ लेते हैं। हमने जो रासायनिक क्रिया है वो करवाई थी H2SO4 और जिंक के साथ में, जिसके दौरान बना था ZnSO4
और काफ़ी मात्रा में निकली थी हाइड्रोजन गैस। तो हम कह सकते हैं कि जो अम्ल होते हैं वो धातुओं के साथ क्रिया करके लवण और हाइड्रोजन गैस ये बनाते हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि जो वीडियो है वो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।